अरे ये देखो कितने लंबे अंकल, कितने अजीब दिखते हैं ना। यो दिखता हो कि जैसे कोई लंबा खम्बा चल पड़ा हो, या लंबी सीढ़ी, या कोई बहुत बड़ा पेड़ हमारे सर पे आ रहा हो। हीरा, मुझे लंबे लोगों से बहुत डर लगता है। बस किसी तरह से ये अंकल यहाँ से चले जाएं। अरे भाई, तुम अपने कद को लेकर परेशान मत हो। एक ऐसे बाबा को जानता हूँ जो तुम्हारा मसला हल कर देंगे। जाओ सामने वाली नदी के पीछे पेड़ के नीचे एक सनकी बाबा बैठा है, उससे अपना मसला बताओ। हाँ जनाब, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। मैं अपने कद को लेकर बहुत परेशान रहता हूँ। शुक्र है तुम आए। बस अब मैं जाता हूँ उस बाबा को और अपना मसला बताता हूँ। आ जा बेटा, आ जा। मैं हूँ सनकी बाबा, नीम के पेड़ के नीचे बना दूँ तुझको राजा। हो जो मुराद तेरी, बता दे मुझको जल्दी। नीम के पेड़ के नीचे बैठ बैठ मेरी फट गई। बोल बच्चे, क्या मसला है तेरा? सनकी बाबा, सनकी बाबा, मेरा मसला हल करे। मैं अपने लंबे कद को लेके बहुत परेशान हूँ। हर कोई मुझे देखकर हंसता है, बच्चे, जवान, बूढ़े। प्लीज मेरा मसला हल कर दे। अरे चुप कर जा, क्या बाबा को रुलाएगा? दरिया के किनारे जा, एक कुंवारी लड़की है, उसे कह मैं तुझसे शादी करना चाहता हूँ। अगर उसने कहा नहीं, यानी तुझे मना किया, तो तेरा कद छोटा नहीं पे छोटा। ठीक है बाबा, जैसा आप कहें। मैं अभी जाता हूँ और अपना कद बराबर कर कर आता हूँ। जैसी बाबा ने कही थी, ये बिल्कुल वैसी जगह है, दरिया के किनारे। और हाँ, यहाँ तो लड़की भी खड़ी है। इससे बोलकर देखता हूँ, शायद ये वही लड़की है। ऐ लड़की, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? लंबे खंबे, तूने सोच कैसे लिया कि मैं तुझसे शादी करूंगी? जा जा जा, कहीं जाके डूब के मर जा, मुझे तुझसे शादी नहीं करनी। अरे वाह, इसके नहीं कहने पे मेरा कद छोटा हो गया। यानी सनकी बाबा ठीक कह रहे थे, बस थोड़ा छोटा और हो जाए तो बराबर हो जाए। ए लड़की, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? बोलो, जवाब दो ना। अरे ओ भैंस की पूंछ, तुझे समझ क्यों नहीं आती? मुझे तुझसे शादी नहीं करनी। नहीं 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 नहीं। अरे ओ नादान, ये तू क्या कर बैठी? तूने मुझे बोना बना दिया। तू इतना छोटा कैसे हो गया? अरे ये क्या माजरा है, मुझे तो अरे समझ नहीं आ रहा बाबा। सब तेरी वजह से हुआ है। तूने ही कहा नहीं नहीं नहीं। अरे एक बार नहीं कह देती तो काफी था। अब मैं क्या करूँगा? मैं बोना हो गया हूँ, अब लोग मुझ पे और हंसेंगे। अरे सनकी बाबा, सनकी बाबा, सनकी बाबा, सनकी बाबा, मुझे ठीक कर दो सनकी बाबा।